हेलो दोस्तों, आज मैं आपको सिखाऊंगा रूबिक्स क्यूब लेयर बाय लेयर कैसे सॉल्व करना है। वैसे मेरा नाम माद अहमद है और मैं आपको मेरे यूट्यूब चैनल डेविड सॉल्व में स्वागत करता हूँ। चलिए बिना कोई बकवास के शुरू करते हैं। दोस्तों, ये एक शफल्ड रूबिक्स क्यूब है। ये पूरी तरह से बिगड़ा हुआ है। आपको ये कैसे सॉल्व करना है मैं बताता हूँ। पहले आपको क्यूब के बारे में कुछ बेसिक थिंग्स जाननी होगी जो आपके लिए बहुत ही आसान हो सकता है। ये सेंटर पॉइंट है, 6 फेसेस है इसके सेंटर में। ये कभी भी उनकी पोजीशन से नहीं हिलेंगे। और आते हैं ये हेच पीस, एक सेंटर पीस है, हेच पीस बोलते हैं इसको। 2 कलर के होते हैं, देखिए व्हाइट और रेड। ऐसे ही ये कॉर्नर पीस है, 3 कलर का होता है। गाइस, आपको बेसिक फार्मूलाज जानना जरूरी है क्यूब के बारे में। ये देखिए बेसिक फार्मूला है। ये ऊपर गया तो आर होता है, देखिए ये ऊपर फेस है, ये आर है, ये आर डैश। ऐसे ही इसका लेफ्ट साइड हमारे लेफ्ट हैंड साइड है तो एल डैश और एल। ये होगा ऊपर आर, ये आर डैश, तो इसका लेफ्ट साइड है उल्टा होगा एल डैश एल। अब वैसे ही ये अपर लेयर है, ऊपर, ये ऊपर का लेयर है तो यू यू डैश बोले तो यू यू डैश। सेम उसका एंटी क्लॉकवाइज होता है। डाउन में डी, डाउन बोले तो डी होगा, ये होगा डाउन का है डी डी डैश, इसका एंटी क्लॉकवाइज है। ऐसे ही ये फेस बोलेंगे, हमारे फेस की तरफ है, फेस है, और ये एफ और एफ डैश, इसका सेम एंटी क्लॉकवाइज है। पीछे बी बी डैश। ये आपको बेसिक थिंग जाननी चाहिए, ये नोट कर लीजिए और स्क्रीन पर देख लीजिए ये पूरे फॉर्मूले। आपको मैं आज सिखाऊंगा रूबिक्स क्यूब, ये शफल्ड रूबिक्स क्यूब कैसे सॉल्व करते हैं। ये इतना भी मुश्किल नहीं है कि हम लोग सोचते हैं कि बहुत मुश्किल है सॉल्व करने के लिए। तो सेंटर आपको बेसिक थिंग्स मैंने बता दिया है। सेंटर पीस कोई भी एक कलर चॉइस कीजिए आप। मैं यहाँ ग्रीन लेता हूँ, ग्रीन कलर। इसका बॉटम कलर होगा ब्लू। अब इसका हमारा मेन इंटेंशन क्या है, ये प्लस बनाने का हमारा मेन इंटेंशन है। ये प्लस बना तो ये पूरे कॉर्नर्स का इजी है, बहुत स्टेप इजी है। मैं आपको फार्मूला बोल दूंगा, कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आपको अब ये पीसेस में एक ढलाना होगा कॉर्नर, ये सेंटर पीसेस के फर्स्ट बॉटम लेयर में आप ढला है। बॉटम लेयर में ग्रीन, हाँ इधर एक ग्रीन है। इसको देखिए ये ऑरेंज है, इसके साथ ये ऑरेंज और ये भी ऑरेंज रहना चाहिए। सेंटर पीस को मैच करना चाहिए। हम ऑरेंज इधर लाते हैं, ऑरेंज इधर है तो सिर्फ इधर घुमाइए। इसका कोई भी फॉर्मूला नहीं होगा, आपको क्यूब फिराते फिराते आपको आदत हो जाएगी। ये ऑरेंज ऑरेंज मैच किया तो ग्रीन इधर है तो ऊपर लाइए, 2 बार फिराइए, ये ऊपर आ जाएगा। तो इससे भी मैच करना चाहिए तो ये हमारा पूरा क्यूब बनेगा। तो चलिए दोस्तों और भी ढूंढ लाते हैं। बॉटम में तो नहीं है, आप इधर सेकेंड लेयर में ढूंढ लिया। देखिए यहाँ पे ग्रीन है तो आप कुछ नहीं, ये भी बॉटम में भेजना होगा। बॉटम में भेज के ये हमारा खराब हो चुका है, कुछ भी नहीं, ये आपको लेफ्ट साइड लेना चाहिए और ये आपको ऊपर भेज देना चाहिए। तो आपको क्या होगा, ये वापस चल जाएगा, ये नीचे आ जाएगा। तो आपका इसका अब एक कलर है वाइट, तो वाइट सेंटर पीस के साथ मैच करना जरूरी है। तो वाइट इधर ही है, वाइट वाइट। तो कुछ भी नहीं, ऐसे सेम ऊपर लेना चाहिए। लेकिन इसमें केस क्या होगा, ये केस बहुत ही जरूरी है, बहुत कंफ्यूज कर रहा है। ये ग्रीन इधर है तो हमें इधर लाना चाहिए, ये आपको जानना जरूरी है। तो देखिए दोस्तों इसका एक तो इसे यहाँ लाने के लिए इसका बेसिक फार्मूला यू एफ यू डैश आर है, ये आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। बस यू अपर लेयर, यू एफ फेस का साइड एफ, और नेक्स्ट यू डैश और आर करना होगा। इतना ये इधर है सो इधर होगा। तो मैं आपको फिर से करके दिखाऊंगा। देखिए दोस्तों ये केस ऐसा था, इधर ग्रीन था इधर वाइट था, तो अब इसे ये ग्रीन को इधर लाना चाहिए। इसका फॉर्मूला है यू एफ यू डैश आर, यू एफ यू डैश आर। तो बेसिक थिंग ये इधर था तो इधर आ गया, हमारा एक जरा बन रहा है, अब 2 बाकी है। तो आपको बॉटम में इधर लाना होगा फिर से ग्रीन, तो ग्रीन इधर बॉटम में है, इजी होगा। तो इसके साथ येलो है, येलो सेंटर पीस के साथ मैच करना जरूरी है। तो येलो येलो होगा। इसका कुछ भी नहीं, 2 बार ऊपर लेना चाहिए। ये देखो बन गया है। तो अब ये एक पीस बचा है, तो अब एक पीस यहाँ इधर है। तो इसको, इसका फेस रेड है बॉटम, तो रेड के साथ मैच कीजिए। मैच करने के बाद ऊपर ले आए तो केस देखिए ये भी सेम केस है, इधर है, इधर ग्रीन को इधर लाना पड़ेगा। सेम फार्मूला है यू एफ यू डैश आर, यू एफ यू डैश आर। तो हमारा प्लस बन चुका है। देखिए दोस्तों ये कॉर्नर पीस
ये सेंटर और ये सेंटर का एक पीस मैच होना चाहिए, 3 कलर से है। यहाँ रेड है, यहाँ रेड है और यहाँ व्हाइट है, यहाँ येलो है, तो ये गलत पोजीशन पे है। इसका पोजीशन बॉटम में धंधा है। फर्स्ट आपको कॉर्नर पीस व्हाइट, रेड और ग्रीन का मिल जाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना चाहिए, व्हाइट और रेड सेंटर पीस के बीच में लाना है। तो ये हमारे फेस साइड पे है, ये कॉर्नर पीस फेस साइड पे है। तो कुछ नहीं, आपको डाउन में डी डैश करना होगा, लेफ्ट साइड भेजना होगा, ये आर डैश करना होगा और फिर डी राइट के भेजना होगा वापस। तो देखिए ये रेड मैच हो रहा है और ये व्हाइट मैच हो रहा है। इसका जरूरी है कलर मैचिंग। तो मैं आपको ये फिर से करके बताऊंगा। ये केस कुछ ऐसा था फेस साइड पे। आपको कुछ नहीं करना होगा, डी डैश करना होगा, लेफ्ट साइड भेजना होगा, ये नीचे लाना होगा, फिर डी करना होगा, ये मैच हो रहा है। ये फेस साइड रहे तो ये फॉर्मूला यूज कीजिए। फॉर्मूला कुछ नहीं है, इजी है आपको। नेक्स्ट अब धंधा है बॉटम में ही। तो बॉटम में हमको ग्रीन यहाँ मिल गया, इसका कलर है येलो और रेड। येलो और रेड के बीच में लेना होगा, ये रेड और येलो है, इसके बीच में ये आ गया है। तो आपके राइट साइड में है, ये फेस साइड में नहीं है, राइट साइड में है। इसका भी बहुत आसान फॉर्मूला है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ आर डैश करना होगा डाउन, फिर डी। देखिए ये मैच हो रहा है। तो मैं आपको फिर से करके बताऊंगा। ये कुछ ऐसा था, इधर राइट साइड में था हमारे, ये टॉप बॉटम ये राइट साइड में था। ये ऊपर लाने के लिए कुछ भी नहीं, ये नीचे करना होगा, ये लेफ्ट और ये ऐसा ऊपर चले जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, ये राइट साइड में होगा तो येलो और रेड मैच कर रहा है। इसका एक ही फॉर्मूला आर डैश डी डैश आर है। ये सिर्फ आर डैश डी डैश और आर, ये ऊपर चले गया है। अब बचा है एक कॉर्नर, इसको बॉटम में ही डालना है, बॉटम में मिल जाएगा। व्हाइट और ऑरेंज के साथ है, तो आपको व्हाइट और ऑरेंज सेंटर पीसेस के साथ मैच करना होगा। ये भी सेम इधर ही है राइट साइड, तो कुछ नहीं, ऐसे ही सेम फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों, आपका ये ऊपर का लेयर बन चुका है और ये भी लेयर बन चुके हैं, आपका फर्स्ट लेयर। तो और एक केस आएगा जो आपको मैं बताऊंगा, इसमें नहीं आया था। फॉर एग्जांपल दिखाता हूँ, देखिए। तो ऐसा केस आएगा एक कॉर्नर में, तो ये बॉटम में रहेगा। तो क्या करना चाहिए आपको? कुछ भी नहीं, रेड और ऑरेंज के बीच में हिलाना है। रेड और ऑरेंज है तो ये डाउन फेस में होगा, तो इसका एक फॉर्मूला है आर डैश डी डैश आर डी, स्क्रीन पे होगा, बस वो रिपीट करना होगा। आर डैश डी डैश आर डी, आर डैश डी डैश आर डी, आर डैश डी डैश आर डी, ये 3 बार करना होगा, तो ये ऊपर आ जाएगा। ये फॉर्मूला ट्राई कीजिए, बेसिक थिंग्स आपको जानना जरूरी है। आप तो पूरा लेयर बन चुका है, आपको पूरे केस बता चुका हूँ ये एक सेट कैसे सॉल्व करते हैं। तो चलिए दोस्तों सेकेंड लेयर स्टार्ट करते हैं। सेकेंड लेयर स्टार्ट करने से पहले आपको ये लेयर के कलर टी पोजीशन में रहना चाहिए। देखिए ये टी पोजीशन में है, ये पूरे मैच कर रहे हैं सेंटर पीस के साथ अपर लेयर। तो सेंटर लेयर करने के लिए सेकेंड लेयर कुछ भी नहीं, अब आपको एक ऐसा केस ढलाना होगा जहाँ बॉटम लेयर में ब्लू होगा। बॉटम लेयर में ब्लू होगा तो इधर कॉर्नर्स में हम ब्लू का कोई भी नहीं छेंगे। दोस्तों देखिए ये व्हाइट को मैच हो रहा है। ऑरेंज इसके बॉटम में ऑरेंज होगा, ऑरेंज राइट साइड में होगा या लेफ्ट साइड में होगा। हमारे राइट साइड में ऑरेंज मिल रहा है, तो कुछ भी नहीं, इसका फॉर्मूला डी डैश आर डैश डी आर एफ स्क्रीन पर होगा। डी डैश आर डैश डी आर, ये ऊपर भेजना चाहिए। ये ऊपर का एक बिगड़ चुका है, इसका कोई भी है नहीं। ये फेस के अब ये ग्रीन इधर चले गया है, ये देखना चाहिए। उसके से क्यूब फिरा लीजिए, तो ये ग्रीन को सॉल्व करना आपको बहुत ही आसान होगा। ये कुछ नहीं, इसको सॉल्व करने के लिए फॉर्मूला है डी एल डी डैश एल डैश, डी राइट साइड, एल डी डैश ई एल डैश। सिर्फ इतना ही है, आपको मैं जो देख के फॉलो कर रहे हैं तो बहुत ही आसान होगा करने के लिए। तो देखिए इधर का ये था हमारा, इधर से इधर चले गया ऑरेंज और व्हाइट, ये मैच। ऐसे ही आपको पूरे साइड के करना होगा। अब देखिए दोस्तों इधर व्हाइट और रेड है, तो ये रेड इससे मैच नहीं हो रहा है, तो सिर्फ रेड इससे मैच कीजिए, रेड मैच होगा है। अब देखिए व्हाइट इसके राइट साइड होगा या लेफ्ट साइड होगा, इसके राइट साइड में ही है। सेम फार्मूला यूज करना होगा आपको, सेम फार्मूला यूज करना होगा डी डैश आर डैश डी आर। तो व्हाइट डी डैश आर डैश डी आर, तो सेम केस होगा। ग्रीन बिगड़ चुका है, कुछ नहीं है, ये हमारे ये साइड है, तो ग्रीन को अपने फेस कर लेते हैं। तो सेम फॉर्मूला ही ये आपको सॉल्व करने के लिए अभी नहीं बताया हूँ ना, डी एल डी डैश एल डैश, डी एल डी डैश और एल डैश। तो देखिए आपका लगभग व्हाइट सॉल्व हो चुका है।
ये दोस्तों और येलो और ऑरेंज का पेयर मिल रहा है, तो येलो की जगह ऑरेंज राइट साइड होगा या लेफ्ट साइड होगा, तो राइट साइड में तो नहीं है, लेफ्ट साइड है, तो ये केस आपको नहीं मिला है, तो ये केस जान लीजिए। ऑरेंज लेफ्ट साइड में होगा तो फॉर्मूला है DL-D-L-, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। सेम वैसे ही तो इधर है, तो ये लेफ्ट DL-D- और देखिए L- हो चुका है। तो आपका ग्रीन इधर चले गया होगा, तो कुछ भी नहीं करना चाहिए, इधर से ग्रीन नहीं सॉल्व कर सकते, क्यूब को हमारे साइड फिर आइए, ग्रीन किधर होगा, तो आपको ये ग्रीन इधर मिल जाएगा। तो F सेट में मिलेगा, तो फॉर्मूला ये है D-R-D-R D और R। तो आपका ये लगभग येलो भी सॉल्व हो चुका है, ऑरेंज भी सॉल्व हो चुका है, व्हाइट भी, अब बाकी बचा है रेड। तो देखिए दोस्तों, इधर रेड का पेयर ढूंढना होगा, लेकिन उसमें ब्लू नहीं रहना चाहिए। ब्लू सेंटर पीस है, तो ये लास्ट में करेंगे, ब्लू कहीं भी नहीं रहना चाहिए। देखिए इधर भी ब्लू है रेड, और इधर भी ब्लू है और इधर भी ब्लू है। तो ऐसे केस में आप क्या करेंगे दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, कहीं पर भी पेयर नहीं मिल रहा है, रेड और ब्लू है, इधर भी व्हाइट और ब्लू है, येलो और ब्लू है, और इधर भी ऑरेंज और ब्लू है। तो ऐसे ये केस है, ये आपको मिलना जरूरी है, कभी भी मिल सकता है। इसमें क्या करें, अब कोई भी पकड़ लीजिए, रेड और ब्लू है तो रेड ही रख लीजिए, इधर ये पीस में ये ले जाना होगा। कोई भी एक बिगाड़ दोगे तो ऑटोमेटिक आपको ब्लू नहीं सो एक केस मिल जाएगा। तो सेम फार्मूला यूज करते हैं हम। देखिए ये ग्रीन बिगड़ चुका है, ग्रीन को वापस ले जाते हैं। तो मैं फिर से आपको एक बार सेकेंड लेयर सॉल्व करके बताता हूँ। देख लीजिए ब्लू है, यहाँ भी ब्लू है, यहाँ ब्लू नहीं है, तो कौन सा है ये, और रेड और व्हाइट है, तो व्हाइट की तरफ ले जाते हैं। रेड लेफ्ट साइड में है, तो लेफ्ट साइड में हो तो फार्मूला है, तो लेफ्ट साइड का फार्मूला है DL-D-L-, सिर्फ उतना कहते हैं DL-D-L-। तो आपको ग्रीन बिगड़ चुका है, तो क्यूब फिरा लीजिए। ग्रीन को सॉल्व करना आपको बता चुका हूँ पहले भी, सिर्फ इतना ही है, ग्रीन सॉल्व हो चुका है। सेम वैसे ही देखिए अब लगभग हमारा बन चुका है, तो ये एक बाकी है। तो इधर भी देखिए ऑलमोस्ट सब जगह ब्लू ही मिल रहा है, ब्लू और येलो, ब्लू और रेड। तो हम क्या करते हैं, ये केस ऐसा वापस लाना जरूरी है। सिर्फ कोई भी सेट कीजिए, हम ब्लू हो तो इधर भी कीजिए, इधर भी कीजिए, आपको कौन सा फॉर्मूला इजी लगता है वो कीजिए। तो करने के बाद वापस ग्रीन को सेट कीजिए, तो देखिए आपको यहाँ एक पेयर मिल जाएगा, ब्लू नहीं सो ये है ऑरेंज और येलो। तो येलो की तरफ ले जाइए, ऑरेंज लेफ्ट साइड में, तो फार्मूला DL-D-L- है, तो बस इतना ही। तो आपको ये फेस सेट में मिलेगा, सेम फार्मूला यूज कीजिए, ग्रीन को सेट कीजिए। तो देखिए ऑलमोस्ट ये बन चुका है। तो अब ये काफी है, तो येलो है, येलो बॉटम में रेड है, रेड राइट साइड में है, तो फार्मूला है D-R-D-R, तो वो यूज कीजिए। तो ग्रीन बिगड़ा है, ग्रीन फेस सेट पे आएगा, तो ये ग्रीन को आप सॉल्व करना इजी है। तो देखिए लगभग हमारा क्यूब सॉल्व है, सेकेंड लेयर पूरा सॉल्व है। सिर्फ एक ही मेथड है, एक ही फार्मूला है इसे यूज करने के। लेफ्ट साइड का एक फार्मूला है, राइट साइड का एक फार्मूला है। राइट साइड का है D-R-D-R और लेफ्ट साइड का फार्मूला है DL-D-L-। तो ये आपको जानना जरूरी है। देखिए दोस्तों सेकेंड लेयर बन चुका है। अब बचा क्या है, ये बॉटम फेस बचा है वो। तो चलिए दोस्तों हम बॉटम लेयर करते हैं, थर्ड लेयर सॉल्व करते हैं। तो आपको क्यूब को उल्टा फिराना होगा, तो हमने फिरा लिया है। बॉटम कलर क्या है, ब्लू है। तो देखिए ब्लू है, सिंगल है, इधर इधर कोई भी ब्लू नहीं है, पूरे से कॉर्नर्स में चल गए हैं। तो ये केस है, तो आप क्या कर सकते हैं, इसका एक फॉर्मूला है, या फॉर्मूला आपको याद करना जरूरी है, वो स्क्रीन पर दिख रहा है FRUR-U-F'। ये आपका फॉर्मूला है, थोड़ा बड़ा है, इसको याद कर लीजिए। तो आपको फार्मूला सिर्फ इतना करना है, ये एक सॉलिड नीचे रहेगा, ये बॉटम का ब्लू रहेगा। फार्मूला यूज कीजिए FRUR-U-F'। तो क्या होगा, ये तो बिगड़, ये कुछ भी नहीं बिगड़ेगा, ये आपको ये ऐसा यल मिल जाएगा। ये आपका बहुत सारे लोगों का सिंगल नहीं होगा, ये पहले ही हो चुका होगा आपका, मैं फिर भी दिखाया हूँ। तो आपको ये उल्टा एल के पोजीशन पे रखना है, यूं रख के करेंगे तो रॉन्ग होगा, यूं भी रॉन्ग होगा। तो ये आपके फेस सेट पे ब्लू रहना चाहिए, ये इसका कुछ नहीं है, ये उल्टा एल के रख के सेम फार्मूला यूज करना होगा। ये फार्मूले को टोटल 4 बार करते हैं हम, तो अब 3 बार करना पड़ेगा। सेम फार्मूला है, ये पोजीशन पे रख के
आर यू आर डैश यू डैश एफ डैश। तो आपको एक लाइन मिल जाएगी वर्टिकल, तो आपको ये हॉरिजॉन्टल पे रखना होगा। देखिए हॉरिजॉन्टल पे रखा हूँ, ऐसे रख के आपको करेंगे तो प्लस बन जाएगा आपका टोटली। इसमें भी सेम कैसे पहले हम प्लस बनाएंगे फिर कॉर्नर्स को ज्वाइन करेंगे। तो लगभग हमारे हॉरिजॉन्टल लाइन बन चुके। सेम फार्मूला फिर यूज करना होगा, एफ आर यू आर डैश यू डैश एफ डैश। तो देखिए दोस्तों हमारा प्लस लगभग बन चुका है। ये कॉर्नर्स तो रॉन्ग पोजीशन पे है, इसका कुछ भी नहीं है, बाद में दिखाऊंगा। तो हमारा ये कुछ भी नहीं बिगड़ा है, ये तो सॉल्व है। तो अब आपका इंटेंशन क्या होगा, ये पीसेस देखिए मैच नहीं कर रही है, तो आपको कुछ ऐसा केस भी मिल जाएगा। तो आपको एक बार घुमाना है, तो देखिए व्हाइट मैच कर रहा है, इधर येलो मैच कर रहा है, ये आपको ऐसा केस मिलेगा। इधर इधर नहीं मैच कर रहा है, ये मैच करना जरूरी है। ये ऑरेंज इधर होगा, ये रेड इधर होना चाहिए। देखिए या वाइस वर्सा हो चुका है, फिर भी आपको मैं बताऊंगा। ये व्हाइट मैच कर रहा है और येलो भी मैच कर रहा है, तो आपको क्यूब वाई से होल्ड करना चाहिए। व्हाइट आपके पोजीशन पर होना चाहिए, आपका कोई भी कलर हो जो मैच कर रहा है आपके पोजीशन पर, ये पीछे होना चाहिए। तो आपको ये इसमें भी एक फार्मूला आएगा जो आपके स्क्रीन पे बताऊं। ये फार्मूला यूज करने पर ये पूरा सॉल्व कर सकते हैं। तो इसका फार्मूला है आर यू टू आर डैश यू डैश आर यू डैश आर डैश। ये फार्मूला आपको यूज करना होगा, ये आपको लगभग 2 बार यूज करना होगा, तो ये मैच होंगे। ये क्विक ये मैच नहीं कर रहे हैं, तो चलिए मैं आपको यूज करके बताता हूँ। तो चलिए आर यू टू आर डैश यू डैश आर यू डैश आर डैश। तो देखिए आपका कुछ भी नहीं बिगड़ा है, तो आपको मैं स्लो ही बता रहा हूँ। बस आपका ये व्हाइट यहाँ से बिगड़ चुका है, ये येलो मैच नहीं, ये ऑरेंज आ चुका है। ये साइड में आपके फेस के साइड में हो तो लेफ्ट के साइड में आ चुका है ये। तो आपको ये भी ये सॉल्व हो चुका है, ये 2 बिगड़ा है। मैं 2 बार बोला हूँ, आप 1 बार यूज करना पड़ेगा। ये 2 सॉल्व है चुके, सो आपको नहीं यूज करना है, आपको ऐसे पकड़ना है क्यूब। ये इधर बिगड़ा है, इधर बिगड़ा है, रेड यहाँ होना चाहिए, येलो यहाँ होना चाहिए। तो आप क्यूब ऐसे पकड़ के सेम फार्मूला यूज कीजिए। फार्मूला है आर यू टू आर डैश यू डैश आर यू डैश आर डैश। तो देखिए फ्रेंड्स आपका बिगड़ा दिखेगा, लेकिन एक बार आपको ये घुमाने से एक सेट तो आपको पूरा मैच हो जाएगा। देखिए ऑरेंज ये पूरा पैरेलल है, सब मैच कर रहा है। तो आपका ग्रीन बन चुका है। दोस्तों हम अपना लगभग क्यूब बना चुके हैं, लास्ट लेयर बनाना जरूरी है। ये प्लस आपका मैच हो चुका है, ये रॉन्ग पोजीशन पे। देखिए व्हाइट से मैच नहीं कर रहा, रेड यहाँ रेड भी नहीं मैच नहीं कर रहा है। आपको एक ऐसा पीस जन लाना होगा जो मैच करे, रेड है तो येलो यहाँ येलो नहीं है, ये भी रॉन्ग है। तो देखिए ऑरेंज है तो व्हाइट है, ब्लू ये करेक्ट पोजीशन पर है अपने ये। तो आपको ये राइट हैंड के साइड ऊपर रखना होगा, ये फार्मूला यूज करना होगा, एल डैश यू आर यू डैश एल यू आर डैश यू डैश। ये फार्मूला यूज करने के बाद आपके पोजीशंस कलर मैच हो जाएंगे। तो कुछ नहीं, एल डैश यू आर यू डैश एल यू आर डैश यू डैश। तो देखिए दोस्तों आपका लगभग कलर मैच होने लगेगा। ये आपको अब कलर मैच होने तक करना चाहिए, 2 या लास्ट 2 बार करना चाहिए, 2 या 3 बार में हो जाएगा। तो देखिए अभी भी मैच नहीं हुआ है। सेम फार्मूला फिर यूज कीजिए, एल डैश यू आर यू डैश एल यू आर डैश यू डैश। तो देखिए दोस्तों मैच कर रहा है, ये भी ये ज्वाइन हो चुका है। ऑरेंज के साथ है, येलो के साथ है, ये ब्लू है मैच हुआ है। ये भी व्हाइट के साथ मैच हो रहा है, ऑरेंज के साथ मैच हो रहा है, ब्लू के साथ मैच हो रहा है। सेम ये भी रेड व्हाइट और ब्लू मैच कर रहा है। तो देखिए दोस्तों ये अपनी पोजीशन पे फिट हो चुका है। अब लगभग सिर्फ इसको बनाना है। तो आप एक साइड पकड़िए, तो अब ये सॉल्व हो चुका है। सॉल्व नहीं हो चुका तो कुछ भी नहीं, सॉल्व हो चुका है। तो आप ये पोजीशन में पकड़िए और आपको ये फार्मूला यूज करना होगा। आपको आर डैश डी डैश आर डी, ये आपको ये ब्लू यहाँ आने तक करना होगा। ये फार्मूला आर डैश डी डैश आर डी, आर डैश डी डैश आर डी, ये 2 बार। यहाँ ब्लू राइट साइड पे होगा तो 2 बार करना होगा, ये अपनी पोजीशन पे आ जाएगा। तो फिर क्यूब को मत घुमाइए, सिर्फ अपर लेयर को घुमाइए। तो क्या होगा, ये बिगड़ा हुआ है तो एक साइड ही बिगड़ेगा, हर साइड ना बिगड़ेगा।
तो सेम फॉर्मूला इसकी ये भी राइट साइड में आर डैश डी डैश आर डी, सेम वैसा ही आर डैश डी डैश आर डी। तो देखिए ये भी फिर सिर्फ अपर लेयर घुमाए, फिर से सेम फॉर्मूला यूज कीजिए आर डैश डी डैश आर डी, आर डैश डी डैश आर डी। तो देखिए लगभग हमारा क्यूब सॉल्व हो चुका है, सिर्फ घुमाइए। तो देखिए दोस्तों आपका पूरा क्यूब सॉल्व है। सिर्फ ये फॉर्मूला याद कीजिए और आपको क्यूब को फिराते रहना चाहिए, यानी प्रैक्टिस मेक मैन परफेक्ट। प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट है जो आप सीखेंगे। आपको एक बार फास्ट में क्यूब सॉल्व करके बताता हूँ, ये बिगाड़ दूंगा कैसे भी। ये दोस्तों क्यूब सॉल्व करते हैं। देखिए ग्रीन रेड ऑरेंज के साथ मैच करना चाहिए। तो देखिए दोस्तों इतना ही है। क्यूब सॉल्व करना कोई भी बड़ी बात नहीं है। आपको प्रैक्टिस करते करते फिंगर्स भी फास्ट हो जाएंगे। फॉर्मूला भी याद करना जरूरी है। ऑटोमेटिक फिंगर्स आपके फॉर्मूला के ऊपर काम करेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। ये बनाना बहुत ही आसानी नहीं होगा, वीडियो बनाना भी बहुत मुश्किल है यूट्यूब के लिए। सिर्फ आपको लाइक और सब्सक्राइब करना पड़ेगा, इतना ही।